الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم منهم امه مقتصده وكثير منهم ساء ما يعملون يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك وان لم تفعل فما بلغت رسالته صدق اللہ العلی العظیم۔ عزیز طلبہ، معقول میں اہل کتاب کے بارے میں کہا گیا تھا کہ وہ اگر ایمان لائیں اور تقوی اختیار کریں تو ہم ان کے گناہوں کو مٹائیں گے اور جنات نعیم میں انہیں داخل کریں گے، جیسا کہ روایت میں ہے الاسلام یہدم ما کان قبلہ، کہ اسلام، ایمان ما قبل کے سارے گناہوں کو ڈھا دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے۔ اسی اعتبار سے ان اہل کتاب کے لیے بشارت تھی، لیکن ان میں سارے لوگ اس پر عمل پیرا نہیں ہوئے۔ ضد، حسد، عناد، ہٹ دھرمی اور بغض کی وجہ سے، باوجود کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی برحق جانتے تھے، لیکن ماننے پر آمادہ نہیں ہوئے۔ البتہ ان میں کچھ لوگ ہوئے اہل کتاب، یہود میں، نصارہ میں، جنہیں اللہ نے ہدایت دی اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے۔ کل میں سے وہ جز جو ہدایت یافتہ ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا کر، خاص کر کے اب انہیں بیان کیا جا رہا ہے اس آیت میں کہ منہم امتم مقتصیدہ، کہ ان میں ایک جماعت ہے جو اعتدال والی ہے، مقتصیدہ معتدلہ کے معنی، اور اعتدال کا مطلب یہ ہے کہ نہ افراط ہو اور نہ ہی تفریط ہو، بیچ بیچ میں جو حق کا راستہ ہے اس کو اختیار کیا، نہ غلو کیا، نہ ہی کوتاہی کی، نہ افراط میں پڑے، نہ ہی تفریط میں، بلکہ اعتدال پر رہے۔ اعتدال پر ہونے کی علامت یہ ہے کہ جو تعلیم ان کو قرآن کے ذریعے یا ان کی مذکورہ کتاب تورات وغیرہ کے ذریعے سے دی گئی تھی، اس پر عمل پیرا ہو۔ چنانچہ اسی علامت کو مصنف نے بیان کیا، فرمایا منہم امتن ای جماعتن، امت جماعت کے معنی، مقتصدہ اقتصاد والی، اعتدال والی امت، تعملو بھی، یہ اعتدال پر ہونے کی علامت ہے، جو اس پر عمل پیرا ہو۔ بہی ہو ضمیر قرآن کی طرف یا مذکورہ کتاب تورات انجیل کی طرف لوٹ رہی ہے، یعنی جو اس پر عمل کرے۔ یہ کون لوگ ہوئے؟ مثال دیتے ہوئے فرمائے یہ وہ لوگ ہیں، من آمن بالنبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے۔ بہت سارے لوگ ہوئے، ایک مثال دی، جیسے کہ عبداللہ بن سلام ہیں اور ایسی ان کے ساتھی، ان کے نقش قدم پر چلنے والے اہل کتاب میں سے، پہلے دوسرے دین پر تھے، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین قبول کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور قرآن پر ایمان لے آئے۔ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ، یہ تو ایک گروہ، ایک جماعت ہدایت یافتہ ہوئی، مگر ان اہل کتاب میں اکثر و بیشتر جو سابقہ روش پر قائم رہے، ان کو بیان کرتے ہوئے فرمایا وَكَثِيرُ مِّنْهُمْ سَاءَ مَا يَعْمَلُونَ، اور ان میں کے اکثر وہ ہوئے کہ بہت برا ہے وہ جو کچھ وہ عمل کرتے ہیں۔ ترکیب میں کثیر مبتدا ہے، اور آگے سا ما یعملون کا جو پورا جملہ ہے یہ مبتدا کی خبر ہے، سا فعل ضم ہے۔
मा या मलूल में जो मा है या तो मौसूला है या मा नकरे मौसूफा है। अगर मा को मौसूला माने तो आगे या मलून का जुमला सिला होगा, और अगर मौसूफा माने जैसा कि मुसन्निफ ने माँ के बाद शयन निकाला कि माँ शयन के माने में यानी नकराए मौसूफा है और आगे का जुमला उसकी सिफत है, और मौसूल सिला में या मौसूल सिफत में रब के लिए या मलून के बाद ज़मीर महजूफ है जो मुसन्निफ ने निकाला या मलून हो, कितना बुरा है वो जो कुछ के वो अमल करते हैं। यहाँ तक तो अहले किताब का जिक्र था, अब आगे नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को खिताब हो रहा, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, ऐ रसूल आप तबलीग कीजिए, पहुँचाइए वो तमाम बातें जो आपकी तरफ आपके रब की तरफ से नाजिल की गई है। शान नुज़ुल ये है कि आप सल्लल्लाहु ताला सल्लम जब मबूस हुए और आप पर जिम्मेदारी डाली गई तबलीग की, तो आप ज़रा तंग दिल हुए इस एतबार से कि आपको पता था कि ये कौम झुठलाएगी और कौम ने झुठलाया भी, तो आपको तसल्ली देते हुए आयत नाजिल हुई कि आपका काम है बात का पहुंचा देना, तबलीग कर देना, मनवाना, हिदायत देना, ये अल्लाह की ज़िम्मे है, आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है, आप तसल्ली रखिए। मालूम ये हुआ कि हक के ख़िलाफ़ हज़ार माहौल बना हुआ हो, बातिल का बोलबाला हो, इसमें नबी की सुन्नत ये है कि अपनी ज़िम्मेदारी को निभाते रहे, हक की आवाज़ उठाते रहे। इसका असर क्या होता है इसे नहीं देखना है, वो अल्लाह के ऊपर छोड़ देना है, इखलास के साथ अपने काम में लगे रहना है, और माहौल और हालात की वजह से तंग दिल होकर के अपनी ज़िम्मेदारी को फरामोश नहीं करना है। खिताब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, लेकिन इसमें उम्मत के लिए बड़ी तालीम है। बहरहाल आपको तसल्ली दी गई है, साथ साथ उम्मत को तालीम भी दी गई। यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल से ख़िताब करके अल्लाह ने ख़ुद आपकी रिसालत की गवाही दे दी है। यहाँ अर रसूल में जो अलिफ लाम है याहिद के लिए माहूद मुतय्यन रसूल, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला वसल्लम जिनके ऊपर ये आयत नाजिल हो रही है, जो उस वक्त रसूल की हैसियत से हाजिर और मौजूद थे। फरमाया ए रसूल तबलीग कीजिए, पहुँचा दीजिए। जमिया जमिया ये मज़ाब मुकद्दर माना मुसन्निफ़ ने, क्योंकि आगे माँ उन्ज़िला इलैका में जो माँ है माँ मौसूला अल्लज़ी के माने में, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को आपकी तरफ जितनी चीज़ें नाजिल की गई उन तमाम की तबलीग का हुक्म था। लेकिन एक बात ज़हन में रखें कि जो भी वही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हुई उसकी तीन किस्में हैं। एक वो जिनकी तबलीग का हुक्म था, जैसे कि कुरान है, और वो सारे अहकाम जो बिलहुमूम मखलूक से मुतालिक हैं, आपने इन सब की तबलीग की, उसमें कोई कमी बेशी नहीं की, न इजाफा किया और न ही छुपाया। दूसरे नंबर पे वो चीज़ें जिनके छुपाने का आपको हुक्म दिया, आपने उन्हें छुपाया, आपने उसमें एक हर्फ की भी तबलीग नहीं की, दूसरे को नहीं बताया, वो असरार है, रमूज है, वो तमाम राज की बातें जो उम्मत के लिए लायक नहीं थी। तीसरे नंबर पे वो बातें जिनकी तबलीग और कितमान पहुंचाने और छुपाने दोनों में आपको इख्तियार दिया गया, उनमें से बाज़ को आपने छुपाया और बाज़ की तबलीग की। जो छुपाया वो असरार हैं जो उम्मत के लायक थे, लेकिन मसलहत का तकाजा था कि उन्हें जाहिर न किया जाए, जैसा कि हज़रत अबू हुरैरा की रिवायत है, फरमाते हैं कि मेरे महबूब ने इल्म के दो थैले मुझको अता फरमाए, अगर उनमें से एक को मैं ज़ाहिर कर दूँ, खोल दूँ, तो
तो हलकूम काट दिए जाए। कहते हैं ऐ रसूल, आप तबलीग कीजिए उन तमाम बातों की, यानी जिनकी तबलीग का आपको हुक्म था वो पहुंचाइए जो आपकी तरफ नाजिल की गई आपके रब की तरफ से, और आप कुछ भी न छुपाइए इस खौफ अंदेशे से कि आपको मकरूह नागवार चीज़ें पहुंचाई जाएंगी, यानी ये कि आपको कत्ल कर दिया जाए या क़ैद किया जाए, मखलूक आपके साथ बुरा सलूक करे, गोया अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से ये ख़बर दे दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रसूल हैं वो किसी भी तरह का कितमान नहीं करते हैं, आप कितमान से मासूम हैं, महफूज हैं। आपने तबलीग वाली बातों की तबलीग फरमाई, आपने उन्हें छुपा करके नहीं रखा। कहा आप न छुपाइए कोई भी चीज़ इस खौफ से कि आपको नागवार बातें लाइक की जाए, पहुंचाई जाए, कत्ल, क़ैद वगैरह, मुसीबत, अजियत आए लोगों की तरफ से। इससे बेपरवाह होकर के अपनी ज़िम्मेदारी पर लगिए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस तरह का खिताब है तो मालूम यह हुआ कि हक की आवाज़ बुलंद करने के लिए भले हालात ख़राब हो जाएँ, नागवारियाँ पेश आवें, मुसीबत अजियत का सामना करना पड़े, लेकिन इनकी परवाह नहीं करनी है। हक का बोलबाला हो, बस इसकी फिक्र करनी है। वह इल्लम तफाल, और अगर आपने नहीं किया, यानी लम तबल्लिग जमीया माउंसिल लेक, आपने पहुँचाया नहीं वो तमाम बातें जो आपकी तरफ नाजिल की गई। फमा बल्लगत रिसालता, क़िरत दोनों है इफ़राद यानी मुफरद की और जमा, रिसालता और रिसालाती मुफरद की सूरत में फमा बल्लगत रिसालतहु क़िरत होगी, और जमा की सूरत में फमा बल्लगत रिसालाती ही की क़िरत होगी। अगर आपने नहीं किया यानी वो तमाम बातें न पहुंचाई, तबलीग नहीं की, फरमाया आपने अपने पैगाम को नहीं पहुंचाया। यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है जिसका जवाब मुसन्निफ ने ले अन्ना कितमान बाद यह का कितमानी कुल लिहाज से दिया। सवाल ये पैदा होता है कि आयत के जाहिर से मालूम होता है वइल्लम तफल फमा बल्लगत रिसालता, वइल्लम तफल ये शर्त है, फमा बल्लगत रिसालत ये जवाब है। शर्त और जवाब ये दोनों एक हो जाते हैं। वह आयत का मतलब ये हुआ इल्लम तबलीग फमा बल्लगत, आपने तबलीग नहीं की तो आपने तबलीग नहीं की। हालांकि शर्त और जवाब में तगायुर होना चाहिए, यह दोनों एक हो जाते हैं। इसलिए मुसन्निफ ने लियन्ना कितमान बादिया का कितमान कुल लिहाज से जवाब दिया। मतलब यह है कि शर्त में बाज मुराद है और जवाब में कुल मुराद है, तो इस तरह दोनों में तगायुर हो गया। मतलब होगा कि अगर आपने अपने तबलीग के मुकल्लफ किए जाने वाली चीज़ों में से कुछ भी छोड़ दिया, कुछ भी छुपाया, अगर एक हर्फ भी आपने छुपाया तो गोए आपने कुल को छोड़ दिया, कुछ भी तबलीग नहीं की। इसलिए कि जिसकी तबलीग का आपको मुकल्लफ किया गया उसमें से बाज को छुपाना ऐसी है जैसे कि कुल को छुपाना है। तो लेना कितमाना बाज यहाँ का कितमान कुल लिहा, इस इबारत से सवाल का जवाब हो गया कि शर्त और जवाब में इत्तेहाद नहीं है, बल्कि इस तरह तगायुर है कि शर्त का ताल्लुक बाज से है और जजा का ताल्लुक कुल से है। कि बाज को अगर आपने छुपाया, अगर बाज की तबलीग नहीं की तो आपने कुल की तबलीग नहीं की, इसलिए कि बाज का छुपाना ऐसी है गोया के कुल का छुपाना। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।